नमस्कार दोस्तों, वीपीजे टेक पॉइंट में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप भी अपने फ़ोन के अंदर पुराने रिंगटोन लगा कर उसे सुन कर बोर हो गए हैं, पक गए हैं, तो दोस्तों आज का ये वीडियो पूरा देख लेना, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको एक ऐसी रोमांटिक रिंगटोन एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ जिसके अंदर दोस्तों आपको ऐसी ऐसी रिंगटोनें मिलेगी जो आपके दिल को छू लेगी और दोस्तों आपके प्यार का एहसास कराने वाली रिंगटोनें इस ऐप के अंदर मिलने वाली हैं। तो आप भी जानना चाहते हैं वो रिंगटोन ऐप कौन सी है, तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले आपको एक छोटा सा काम करना होगा, जल्दी से आपको इस वीडियो को लाइक करना है, साथ में दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना है और सब्सक्राइब करने के बाद जो पास में घंटी है इसको दबाकर ऑल पे आपको जरूर से क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद दोस्तों नीचे कमेंट में जाना है और यहाँ पे आपको लिखना है रोमांटिक रिंगटोन। रोमांटिक रिंगटोन लिखने के बाद यहाँ से आपको इसे सेंड कर देना है। तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ वो एप्लीकेशन कौन सी है जिसके अंदर दोस्तों आपको एकदम से नई नई प्यार वाली लव वाले रिंगटोनें मिलेगी। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन का नाम है लव रिंगटोन। जैसे आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। जैसा कि आप लोगो देख रहे हैं दोस्तों, लोगो देखने में भी बहुत ही गजब का यहाँ पर लोगो दिख रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों नीचे आपको कंटिन्यू के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे एक ऐड आएगी, तो यहाँ पे नीचे आपको दिख रहा होगा टॉप टू कंटिन्यू। तो यहाँ पे टैप टू कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे खूब सारी रिंगटोनें आपको मिल जाएगी। साथ में दोस्तों यहाँ पे वॉलपेपर जाओगे तो प्यार वाले लव वाले जो वॉलपेपर है इसके अंदर आपको खूब सारे वॉलपेपर भी आपको देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों आप जैसा कि देख रहे हैं खूब सारे यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं। आप यहाँ पे आप रिंगटोन पे जाओगे तो इसके ऊपर आप क्लिक करके इसे सुन भी सकते हो। अब दोस्तों आप इसे सेट करना चाहते हैं अपने मोबाइल के अंदर, अपने रिंगटोन बनाना चाहते हैं, तो दोस्तों सिंपली यहाँ पे इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे खूब सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों सेट रिंगटोन, नोटिफिकेशन के ऊपर, कॉन्टेक्ट रिंगटोन के ऊपर, यानी कि पर्टिकुलर एक कॉन्टेक्ट के ऊपर अलग अलग रिंगटोन यहाँ पे सेट कर सकते हो। नोटिफिकेशन के ऊपर, अलार्म ट्यून और वेट गेट के ऊपर भी लगा सकते हो।